ये भैया एक और हमारे पास आ गया है नोकिया ta-1416। ये भी ऑटो ऑन ऑफ एक बार चेक करा देता हूँ। इसको चालू कर दिया है और ये बंद हो गया। ये हमने देखा वाली करी तो हमें ये मिल गया 10 के रेजिस्टेंस। अब इसको निकाल के इसमें लगा देते हैं। ये इसको अब हम निकाल ले रहे हैं। ये लो भैया, लो भैया, ये लगा दिया। अब चेक कर लेते हैं इसको। कुछ करो। ओके, डन। ठीक।